शानदार खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। कछवा थाना क्षेत्र के चड़िया गांव में जल जमाव एवं पशु का नाद रखने का विरोध करने पर चली गोली में एक महिला की मौत हो गई। एक ही पक्ष के करीब आधा दर्जन लोग जमकर चली लाठी डंडे के प्रहार से एक घायल हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने लाइसेंसी बंदूक के साथ 2 लोगों को हिरासत में लिया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार पीडब्ल्यूडी के जमीन पर एक पक्ष यादव बंधु अपने पशु बांधते थे। वहां जल जमाव को देखते हुए मिट्टी डाली जा रही थी और आज उस पर नाद रखने की तैयारी हो रही थी। इस दौरान सरोज बिरादरी के लोगों ने विरोध किया, कहा कि अब यह पशु का नाद नहीं रखा जाएगा, जिस पर दोनों पक्षों की महिलाओं में विवाद हो गया।